आजकल वेदर चेंज हो गया है और इस वेदर चेंज होने के कारण मेरे जो छोटा बेटा है उसको अक्सर सर्दी जुकाम हो जाता है। तो उसे डॉक्टर के पास लेके जाने से अच्छा है मैंने घर पर ही एक रेसिपी बनाई है। तो चलिए आज मैं शेयर करती हूँ आपके साथ। तो मैंने अदरक लिया है। जो अभी का अदरक आ रहा है वो बहुत ही मिट्टी वाला हो रहा होता है, तो उसको अच्छे से आप धो लीजिए, साफ़ कर लीजिए और सुखा के उसको छील के तैयार कर लीजिए। तो मैंने ये अदरक छील लिया है और उसको फिर मैंने बारीक बारीक टुकड़ों में काट लिया है। बारीक बारीक टुकड़ों में काटने के बाद उसे मिक्सी से पीस लीजिए। तो छोटा सा मैंने यहाँ पर ये जादू किया है। तो बस मैंने मिक्सी में डाला अदरक और ये देखिए हाथ मैंने ऐसे चलाया और मेरा अदरक पिस गया मिनटों में। तो नहीं, मैं सिर्फ ऐसे ही बोल रही हूँ। तो इसको आप मिक्सी में चला लीजिए और उसके बाद उसको अच्छे से छन्नी से या किसी भी कपड़े, साफ़ कपड़े से छान लीजिए। चलिए, तो अब हम नेक्स्ट प्रोसेस पर चलते हैं। तो छानने के बाद हमें कुछ ऐसा जूस मिलेगा अदरक का। तो अब हम गैस पर चढ़ाएंगे एक पैन और उसमें मैंने ये अदरक का जूस लिया है। और मैंने उसमें डाला है गुड़। तो गुड़ आधे बाउल से थोड़ा ज़्यादा है, आप अपने अनुसार अदरक और गुड़ की क्वांटिटी को एडजस्ट कर सकते हैं। साथ में मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा पानी। बस फिर इसे हम मिक्स करेंगे। इसे मिक्स करेंगे ऐसे, और मिक्स करने के बाद ये पूरी तरह से गुड़ जो है इसमें मिक्स हो जाएगा। तो जो स्टेप्स जो हम बनाएंगे ये बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी है और दूसरा होममेड है ये। तो इसके बाद मैंने इसमें मिक्स किया हुआ है थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा जीरा और थोड़ी सी हल्दी। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हम अच्छे से पकाएंगे। इसके बाद पानी में हम कुछ बूंदें डाल के देखेंगे। अगर ये बूंदें ऐसी डो जैसी बन जाती हैं, गोली जैसी बन जाती हैं, तो इसका मतलब कि ये रेडी है। तो अब हम इसका स्टेप्स बनानी शुरू करते हैं। तो मैंने कुछ आइसक्रीम स्टिक ली हैं। इस आइसक्रीम स्टिक के ऊपर ही मैं इसको डालूँगी। तो मैं इसे एक एक करके थोड़ा थोड़ा करके मैं सारी स्टिक पर डालूँगी। आप चाहें तो इसे गोलियाँ बना सकते हैं, चाहें तो इसे राउंड राउंड करके थोड़ा लंबा शेप दे सकते हैं। तो आप जैसा चाहें आप इसे वैसा शेप दे सकते हैं, जैसा बच्चे खाएं, जैसा बच्चे खा लें, जैसा उनको अच्छा लगे। तो इसके बाद इसको हम कुछ समय के लिए सूखने के लिए रखेंगे और जब ये 90% तक सूख जाती हैं तो बस हमने यहाँ पर थोड़ी सी क्रिएटिविटी दिखाई है और इसको फ्लावर के शेप में फोल्ड कर दिया है। तो बस इस तरह से ये स्टेप्स बनाइए और बच्चों को खिलाइए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय।